यूट्यूब के सभी दोस्तों को मेरा नमस्ते। आज मैं हल्दी के द्वारा खांसी को कैसे ठीक करना है ये बताऊंगी। सर्दी जुकाम होता है और वो ठीक होते होते हमें खांसी 100% शुरू हो जाती है। खांसी आना तय रहता है और कभी कभी तो एक खांसी महीनों लग जाते हैं ठीक होने में, और हम बहुत उपाय करते हैं, बहुत दवाइयाँ लेते, फिर भी ये हमारी खांसी ठीक नहीं हो पाती है। तो आज मैं इतने आसान तरीके से आपको कोई साइड इफेक्ट नहीं और आसानी से हमारे घर में मिल जाएगी हल्दी से हम आज खांसी ठीक करेंगे। तो ये हम देखेंगे हल्दी को लेना कब और कितना है। जैसे हमारा सर्दी जुकाम ठीक हुआ, खांसी शुरू होती है, तो हमें बड़ों के लिए 1 चम्मच हल्दी लेना है। 1 चम्मच हल्दी रात में सोने के पहले लेना है, और 1 पानी है। आप जितने पानी में भी 1 चम्मच हल्दी ले सकते हैं, ले लीजिए। इसी प्रकार जब हम सुबह सो के उठते हैं, चाय या दूध जो भी लेते हैं, उसके पहले हमें ऐसे ही 1 चम्मच हल्दी और पानी के साथ ले लेना है। आपकी 2 खुराक में 80% खांसी सही हो जाएगी। और आप ऐसा 2 से 3 दिन तक करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा आपको 4 दिन से 5वें दिन नहीं करना पड़ेगा। आपकी 100% खांसी सही हो जाएगी और इसमें आपको कोई साइड इफेक्ट नहीं रहेगा। और हल्दी के गुण कितने हैं ये आपको पता है, पूरी किताब भी लिख जाए तो कम है। और अच्छा, एक बात और बतला दूं, कभी जैसे बच्चों को खांसी चलती है, छोटे बच्चों को, तो छोटे बच्चों को आधी चम्मच हल्दी दे दीजिए। यदि बच्चे पानी से नहीं ले पाते हैं तो उन्हें तो वो शक्कर की जो चाशनी रहती है उससे बना के दे दीजिए, या शहद के साथ दे दीजिए, या दूध के साथ दे दीजिए। और एकदम छोटे बच्चे हैं तो उनको 1/4 चम्मच हल्दी दे दीजिए। छोटे बच्चों को भी हल्दी कभी नुकसान नहीं करती। मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। कभी भी आपको ऐसा लगता है कि खांसी हो रही है, मुझे ठीक करना है, आपके परिवार में किसी को भी खांसी हो रही है, आप उनको ये उपाय ज़रूर बताइए। आप अपनी खांसी ठीक करिए, परिवार की खांसी ठीक करिए। और किसी को भी ज़रूरत पड़ती है, इतनी अच्छी घरेलू सस्ती दवाई है, कोई साइड इफेक्ट नहीं होगा। आप एक बार इसको ज़रूर आजमाएं और मेरी वीडियो को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और दूसरों को शेयर करना मत भूलिए। मैं एक नई वीडियो के साथ फिर मिलूँगी। नमस्ते।